Very good morning, guys. Students, so far we have discussed about the cleavage of OH bond. Sorry for the last class. I could not able to make it possible due to some bad health condition. So let's start today's class. In previous class, we discussed about the acidic character of carboxylic acid. Okay. So today, in cleavage of OH bond, after cleavage of OH bond, we will see the acidic nature of carboxylic acid. Okay, acidic nature पहले कैरेक्टर जाइतला एसिडिक कैरेक्टर आम देखले कौन ना केमती कौन डिफरेंट कंडीशन रे अल्कोहल फिनॉल एंड कार्बोक्सिलिक एसिड डिफरेंट प्रोडक्ट्स फॉर्मेशन करथिले एंड प्रोडक्ट्स फॉर्मेशन द्वारा केमती कौन ऑक्सीजन हाइड्रोजन भीतर बॉन्डटा ब्रेक होतला बॉन्ड ब्रेक हो सारा पर फॉलोड बाय बॉन्ड ब्रेकिंग प्रोसेस आम जो प्रोडक्ट पाऊले कौन कौन रिएजेंट दौले कैटालिस्ट दौले जो कैटालिस्ट प्रेजेंट रे किए किए रिएक्शन को कैरी आउट करते एंड से आम जानी कौन ना एसिडिक नेचर जो थी आम एसिडिक कैरेक्टर जो थी मैक्सिमम आम देखते कहार ना कार्बोक्सिलिक एसिड ओके सो एसिडिक कैरेक्टर पर पे आज स्टार्ट करवा आम एसिडिक नेचर विषय तो एसिडिक नेचर कौन कौन लेट स्टार्ट हेडिंग दे दिया पे acidic nature of carboxylic acid. Acidic nature of carboxylic acid. So, guys, पिले कहूँ कौन से ना गोटे कंपारिजन ये आम करवा कंपारिजन क्या सह करवा ये कौन कौन भर कंपारिजन हो ना अगेन सेम अल्कोहल फिनॉल एंड कार्बोक्सिलिक एसिड भीतर आम कंपैरिजन करवा कंपैरिजन करके देखा कौन ना एसिडिक नेचर जो होची से एसिडिक नेचरटा को हिसाब से कार्बोक्सिलिक एसिड्र एसिडिक नेचर अधिक हम ना फिनॉल अधिक हम ना कौन हम तो रिजल्ट आम देखा ओके तो फर्स्ट कथा पे आम एसिड क्या कहवा एसिड आम कहवा पे ना जी आक्वा सॉल्यूशन में इजिली ब्रेक हो पार्थो एंड H+ आयन दे पार्थो एटा फास्ट में पढ़ी पढ़ी आसुचंदी तो ना आम तीन टा को नवा और कंपैरिजन करवा किए इजिली H+ आयन दब और कौन दब ओके तो स्टार्ट करवा पे देख फास्ट मुझे नेली क्या ना अल्कोहल को नेली ROH को नहीं गली ताको कौन कली वाटर दे देली ओके आक्वा सॉल्यूशन वाटर नेली ब्रेक कली ब्रेक कर सारा पर कौन हम पे ना जेहेतु ROH टा गोटे एसिडटा जेहेतु गोटे एसिड ROH टा जेहेतु एसिडिक नेचर अच्छी ये H+ आयन दब आउ H+ आयन क्या दब ना वाटर को दब वाटर भी ताको एक्सेप्ट कर कहीं एक्सेप्ट कर ना जेहेतु ये गोटे एसिड अच्छी तो जब एक्सेप्ट कला तो प्रोडक्ट कौन बाहर पे देख RO- H2O गोटे हाइड्रोजन H+ टा एक्सेप्ट कला H3O+ जोटा को कहते कौन ना हाइड्रोनियम आयन बोली कहते हाइड्रोनियम आयन ओके हाइड्रोनियम आयन ये जोटा फॉर्मेशन है पे कौन कहवा आम जेहेतु अल्कोहलटा ब्रेक हाँ अल्कोहलटा ब्रेक होगी गोटे आनायन फॉर्मेशन करम कहवा कौन अल्कोक्साइड आयन आनायन फॉर्मेशन है एंड H+ आयन देखी H3O+ हाइड्रोनियम आयन फॉर्मेशन है बुझेगा ना नहीं अच्छा तो पे एटा रिवर्सिबल रिएक्शन तो पे से कौन कौन दिस पर्टिकुलर अल्कोक्साइड आयन इट इज सपोज टू बी स्टेबल इफ इट कंप्लीटली गिव्स द H+ आयन जदि अल्कोक्साइड आयन टा कंप्लीटली निजर H+ आयन टा को H2O को दे पारिबो H+ बिना भी ये स्टेबल है कि रही जाई पारिबो देन जाके आम कहवा कौन ना अल्कोक्साइड आयन टा कंप्लीटली स्टेबल बट अल्कोक्साइड आयन इज नॉट दैट स्टेबल एज कंपेयर टू फिनोक्साइड आयन कौन आम देखा नेक्स्ट स्टेप देखा एंड पढ़ा आगू से कौन बट ता आगु देख पे कौन पाई अल्कोक्साइड आयन टा स्टेबल नुह देख ये करुच्ची मो रिएक्शन टा को फर्स्ट मार्क कर R देख पे R टा हूँ कौन गोटे अल्काइल ग्रुप R टा जो अल्काइल ग्रुप पे ये मन था कौन ना ये +I इफेक्ट शो कर +I इफेक्ट जान इंडक्टिव इफेक्ट +I इफेक्ट शो कर +I इफेक्ट जो शो कर
पिले ऑलरेडी ये हाइड्रोजनटा दे देछि काहाकू वाटर को देखिए H3O प्लस आयन हो जाइछि ऑक्सीजन पाखरे एठी ऑलरेडी कोन अछि पिले ना गोटे नेगेटिव चार्ज टे अछि व्हाई ड्यू टू द ब्रेकिंग ऑफ ऑक्सीजन हाइड्रोजन बॉन्ड देयर इज अ नेगेटिव चार्ज ऑन ऑक्सीजन एटम सो जेहेतु गोटे नेगेटिव चार्ज टा ऑक्सीजन एटम ऊपर अछि तो अल्काइल ग्रुप कौन करिवो पिले ना अल्काइल ग्रुपटा जेहेतु प्लस आई इफेक्ट शो करछि इट मीन कि इट विल ट्रांसफर इलेक्ट्रॉन्स टू ऑक्सीजन डेफिनेटली प्लस आई इफेक्ट शो करछि माने ये निजर इलेक्ट्रॉन को का डोनेट करिवो ऑक्सीजन को डोनेट करिवो अच्छा वर्तमान इन अदर हैंड ऑक्सीजन ऊपर ऑलरेडी नेगेटिव चार्ज रो कंसंट्रेशन अछि तो जेहेतु माने आरटा तो एगेन नेगेटिव चार्जटा ऑक्सीजन को दे देबो ताले ऑक्सीजन ऊपर इलेक्ट्रॉन कंसंट्रेशन बा नेगेटिव चार्ज रो कंसंट्रेशन टा आउरी बढ़िबो तो जदी एमती हुए देन ऑक्सीजन कोन करिवो हाइड्रोजन टा जो देइथला H3O को ताको निज आडू पुन टाणिबो बुझी होछ ना नहीं जहाँ को देइथला पुनी निज आडू को टाणिबो को जीवा को दबो निजमा बुझी होछ ना नहीं दैट मीन्स एठी अल्कोक्साइड आयन ही स्टेबल नुहे तो जदी अल्कोक्साइड आयन एठी स्टेबल नुहे सबु गेम स्टेबिलिटी रो पिले तो जदी एठी स्टेबिलिटी अच्छी देन से इजिली H+ आयन को जीवा को दे पारथा कहब भाई मु तो बिना भी स्टेबल अच्छी तो सहित भी स्टेबल अच्छी जदि ए जगार अल्काइल ग्रुपटा नथा बा ऑक्सीजन ऊपर एठी नेगेटिव चार्ज जो अच्छी एठी कंसंट्रेशन आहुरी ऑक्सीजन ऊपर बढ़ी नथा ताहले ऑक्सीजनटा इजिली हाइड्रोजन को जीवा को देता बट एठी हाइड्रोजन को ऑक्सीजन इजिली जीवा को दबनी कहीं ना जेहेतु ऑक्सीजन नेगेटिव चार्ज कंसंट्रेशन बढ़ुची से कौन करिवो ना हाइड्रोनियम आयन पाखरु हाइड्रोजनटा को एगेन वापस टाणिबा को ट्राई करिवो बुझी होछ ना नहीं तो ए जगह रे अल्कोक्साइड आयन जो अच्छी ये अनस्टेबल हो गला गोटे गोटे केस रे देखो केमती कोन आमे भूल प्रूफ कर चाहते कि केमिति जो आम रहा कौन एसिडिक नेचरटा गोटे गोटे जगह डोमिनेंट हो चलती सप्रेस होगा चलती ओके अच्छा तो बर्तमान सेकेंड स्टेप रे एटा हूँ फास्ट आम कौ केस कंसीडर कले ना अल्कोहल केस कंसीडर कले सेकेंड स्टेप को आम जा पे सेकेंड स्टेप रे आम कौन करवा ना फिनोल को नवा देख OH फिनोल नहीं गली फिनोल एगेन मु H2O देदेली बुझे ना नहीं तो H2O दे सारा बर्तमान मोर कौन हम जानी हाइड्रोजन ब्रेक होगी दिस हाइड्रोजन विल कम्प्लीटली गोज टू वाटर वाटर पाक पलि आसला कौन हम पे देख इलेक्ट्रोन पाई इलेक्ट्रोन सिंबल दे दूसरी ताकि बुझा इजी हम देख पे H3O प्लस जापार तो बर्तमान ये जो फॉर्मेशन है ये प्रोडक्ट नाम मोर कौन है ना फिनोक्साइड आयन बुझे हो ना नहीं अच्छा तो बर्तमान फिनोल रु फिनोक्साइड अल्कोहल रे अल्कोक्साइड आयन फॉर्मेशन होता है फिनोल रु फिनोक्साइड आयन फॉर्मेशन है अच्छा तो बर्तमान गेम कौन देख सी कौन कौन एठी एटा को स्टेबल हबार अच्छी कौटा को ना फिनोक्साइड आयन ये जो रिएक्शन होची जमती हमर ये रिएक्शन रे एटा जब स्टेबल होता ताले ये पर्टिकुलर जिनसटा माने कौन एसिडिक नेचर मैक्सिमम शो करता बोली आम कही था आउ सिमिलरली जब ये रिएक्शन को आम जा ये रिएक्शन आमको फिनोक्साइड आयन जो फॉर्मेशन है ये जो आनायनटा फॉर्मेशन है ये आनायनटा जब स्टेबल हो गला ताले आम कहवा कौन ना ये जो एसिडटा स्टेबल एसिड अच्छी बा मोर एसिडिक अच्छी बोली आम तो कही पार तो पिले देख कौन कहूँ एटी एटा को जब स्टेबल हबार अच्छी नहले देन एगेन H+ को जब निज आड़ को से टाणिब किए फिनोक्साइड आयनटा जदि H+ आयनटा को एगेन निज आड़ को टाणिला ताले ये स्टेबल हो पार कि स्टेबल हो पार ना अच्छा तो आ गोटे कथा पे कौन ना फिनोक्साइड आयनटा आम जानते कौन ना ऑलरेडी स्टेबल सम हाउ इट इज स्टेबल बिकज ड्यू टू रेजोनांस आम शो कर जानते फिनोक्साइड आयनटा रेजोनांस शो कर एंड से स्टेबल हम रेजोनांस पिले आम बारंबार पढ़ी आसुँच जानिछ समस्ते फिर भी मुझे ये हिंट्स दे दूसरी रेजोनांस देखना समस्ते ए जगह कौन हम पिले देख मार्क कर ए जगह जो नेगेटिव चार्जटा अच्छी इलेक्ट्रोन पर इट विल मूव टू दिस बॉन्ड जदि एटा एठी पळे आसला ताले जगह डबल बॉन्ड ऑक्सीजन हो बुझे ना नहीं तो जदि एटा एठी मूव करिवो ताले ये जो पाई बॉन्डटा अच्छी ये कार्बन ऊपर को मूव करिवो कार्बन ऊपर को मूव करी एठी नेगेटिव चार्ज होगी गोटे रहिबो नेगेटिव चार्ज होगी रही बॉन्डटा ब्रेक कला परे एठी गोटे बॉन्ड होगी रहिला बुझे ना नहीं अच्छा बर्तमान जदि सिमिलर वे रे एटा को मु एमती रोटेट कर चली बॉन्ड एक्सिस रे ये जो नेगेटिव चार्जटा को रोटेट कर चली सेकेंड स्टेप रे कौन हो पे ना ये जो नेगेटिव चार्जटा एठी आसीबो एंड दिस पाई बॉन्ड विल बी ब्रेक and that electron
will be come to this position. Okay, again मार्क करो समझते ए जगह जो नेगेटिव चार्जटा थिला एटा एठी मूव कला एठी डबल बॉन्ड फॉर्मेशन कला ये बॉन्डटा ब्रेक है कि एठी गोटे नेगेटिव चार्ज रहिला ये बॉन्डटा ऑलरेडी ए जगह रहिला. अच्छा तो बर्तमान थर्ड स्टेप रे कोन हो पहिले देखो लास्ट स्टेप में देखु छी कोन लास्ट स्टेप रे ये जो नेगेटिव चार्जटा अछि दिस नेगेटिव चार्ज विल कम टू दिस एंड दैट विल बी कम टू दिस ए कार्बन पोजीशन को पळाइसले पहिले मोर कोन हे जिवो देखो एठी डबल बॉन्ड ऑक्सीजन हे जिवो ए जगह डबल बॉन्ड गोटे अच्छी रहा बर्तमान नेगेटिव चार्जटा ये जगह को आसला ये पलि आसो ये डबल बॉन्डटा ब्रेक होती ये जगह नेगेटिव चार्जटा रहा एंड फॉलोड बाय दिस इफ यू विल डू वन मोर रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर दिस नेगेटिव चार्ज विल मूव टू this position and that double bond will be break and the negative charge concentration will be deposited on oxygen atom. बुझियो ना नहीं तो रेजोनेंस स्ट्रक्चर समस्त जानिछ बुझियो ना नहीं तो हबो कोन एठी देखो पिले जोठी नेगेटिव चार्ज अछि ऑक्सीजन ऊपर हम देखिले रेजोनेंस स्ट्रक्चर रे तार रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है कि लास्ट को सबु जगह रे जो नेगेटिव चार्ज रो कंसंट्रेशन डा रहूची को जगह रे वर्तमान ये पोजीशन को लक्ष्य करो एठी कार्बन ऊपर नेगेटिव चार्ज अछि ये पोजीशन को लक्ष्य करो एठी कार्बन ऊपर नेगेटिव चार्ज अछि ये पोजीशन को लक्ष्य करो एठी कार्बन ऊपर नेगेटिव चार्ज अछि बुझियो ना नहीं. अच्छा तो वर्तमान पिले रेजोनेटिंग कंडीशन बहुत थोड़ा आम कले जानी तुम नेगेटिव चार्ज कार्बन ऊपर अच्छी जो कार्बनटा कि आ गोटे कंडीशन मुझे तुमको कहीदे पे मन रख कौन कार्बन इज नॉट दैट मच इलेक्ट्रो नेगेटिव than that of oxygen, fluorine, nitrogen, etc. अच्छा तो पिले आमे भला भाव जानते कौन ना इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यू ऑक्सीजन फ्लोरीन नाइट्रोजेन एमानकर हायर आज कंपेयर टू कार्बन कार्बन उपरे जदि नेगेटिव चार्जटा रोची ताले सीए से नेगेटिव चार्ज को सेते भल भाव कंट्रोल करिपारिबो नाही. सो पिले जेहेतु ऑक्सीजनटा कार्बन को ए ऑक्सीजनटा इलेक्ट्रॉन को भल भाव क्यारी करिपारिबो नाही से कौन करिवो ना से टाणी आनिबो का पॉजिटिव चार्ज रो कंसंट्रेशन को बढ़िया को चाहिए तो आमर रहा जे फिनॉक्साइड आयन से फिनॉक्साइड आयनटा अल्कोक्साइड आयन ठारू मोर स्टेबल हम बुझेला ना. अच्छा तो वर्तमान द गेम इज कमिंग टू कार्बोक्सिलिक एसिड जितेबाला आम अल्कोक्साइड आयन देखिले फिनॉक्साइड आयन देखिले थर्ड कैटेगोरी के आम आसवा कौटी ना आम अल्कोक्साइड आयन विषय देखा अल्को आमर सॉरी कार्बोक्सिलेट आयन विषय देखा RCOH कार्बोक्सिलिक एसिड नेली फास्ट अल्कोहल लेथी अल्कोक्साइड आयन देन नेली कौन फिनॉल नेली फिनॉक्साइड आयन देन मु कार्बोक्सिलिक एसिड नेली कार्बोक्सिलिक एसिड को वाटर देली वाटर दे सारा परे पिले देख कौन हो जगार सिमिलर जिनस RCOO माइनस ये जो H+Hटा ब्रेक है कि वाटर पाक आसो H3O प्लस आयन हाइड्रोनियम आयन फॉर्मेशन हम this particular compound is known as your or this anion is called as carboxylate ion देखो बोले what is interesting here that carboxylate ion will also show resonance here जेमिति तमर फिनॉक्साइड आयन रेजोनेंस द्वारा स्टेबिलिटी मेंटेन करथला सिमिलर वे रे कार्बोक्सिलिक एसिड भी तमर रेजोनेंस द्वारा ही तार स्टेबिलिटी एटी शो करियो. देख डिफरेन्सटा ये केमती डिस्टिंक्ट हम पिले जदि मु कार्बोक्सिलेट आयन रो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कली देन व्हाट विल बी द रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर C R C डबल बॉन्ड O सिंगल बॉन्ड O माइनस एटा तो RCOO माइनस माने कौन RCOO माइनस जहाँ जो डबल बॉन्ड अच्छी से न्यूट्रल ऑक्सीजन जो सिंगल बॉन्ड अच्छी से सिंगल बॉन्ड उपर नेगेटिव चार्ज रहा. तो बर्तमान पिले बॉन्ड एक्सिस रे मु बर्तमान रोटेट करी नेगेटिव चार्ज को बर्तमान देख जब ये जो नेगेटिव चार्जटा ए पोजीशन को मूव कला ताले डेफिनेटली जो नेगेटिव बॉन्ड ये जो डबल बॉन्डटा अच्छे ब्रेक करिवो डबल बॉन्ड ब्रेक करके नेगेटिव चार्जटा कोठी ये ऑक्सीजन ऊपर को जीवो. तो बर्तमान रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर विल बी RC ऑक्सीजन या ऊपर नेगेटिव चार्ज या ऊपर रहा डबल बॉन्ड ऑक्सीजन बुझी हो ना नहीं.
अच्छा तो बर्तमान जदि सिमिलर वे रे देख एगेन जदि मु आर रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर मु नेबी सिमिलर जदि कौन हम देख ये नेगेटिव चार्ज टाक जदि मुझे आनी एगेन ये जो डबल बॉन्ड ब्रेक होगी ये जगह को आसो तो बर्तमान जब यार गोटे हाइब्रिड स्ट्रक्चर मु शो कर तुमको जदि गोटे कॉमन स्ट्रक्चर मु नेली कौन हम ना आर सी सिंगल बॉन्ड ऑक्सीजन सिंगल एठी गोटे सिंगल बॉन्ड ऑक्सीजन ये जो बॉन्ड एठी गोटे पार्शियल नेगेटिव चार्ज ऑक्सीजन उपरे एठी पार्शियल नेगेटिव चार्ज ऑक्सीजन उपरे बॉन्ड एक्सिस रे जो इलेक्ट्रॉनटा ये जो नेगेटिव चार्जटा ये घूरी बुलिबो बुझौछ ना नहीं जानी पारछ बॉन्ड एक्सिस रे केमि घूरी घूरी बुलछ। अच्छा तो वर्तमान पिले डिस्टिंग्विशटा आमे केमति करबा जदि पिले मु ये जो फिनोक्साइड आयन रो हाइब्रिड स्ट्रक्चर गोटे बनेबी या भलिया एठी जमी गोटे हाइब्रिड स्ट्रक्चरटे बनैली कार कार्बोक्सिलिक आयन रो जदि फिनोक्साइड आयन रो गोटे हाइब्रिड स्ट्रक्चर मु बनेबी ताले हाइब्रिड स्ट्रक्चरटा केमति हबो विल बी लाइक दिस देखो ऑक्सीजन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन ऊपर जो नेगेटिव चार्ज था ये मार्क करो ये ऑलरेडी नेगेटिव चार्ज टाक ये देदेला डबल बॉन्ड हो गला डबल बॉन्ड हो सारा पर जाकि जो डबल बॉन्डटा ब्रेक होगी तार जो नेगेटिव चार्ज कंसंट्रेशनटा मूव कर तो बर्तमान बॉन्ड एक्सिस रे नेगेटिव चार्जटा रोटेट कर बुलिबो बुलिला बेले पिले मार्क करो नेगेटिव चार्जटा को जगह रोचे फास्ट तो नेगेटिव चार्ज ये आसला देखो ये आसला देन ये आसुची देन ये आसुची ता माने पार्शियल नेगेटिव चार्ज विल बी क्रिएट हियर हियर एंड हियर बुझे ना नहीं तो बर्तमान जितेबाला नेगेटिव चार्ज कंसंट्रेशनटा आम देखिले ये जगार ये जगार यदि आम कंपेयर करती ताले आम कौन देखा ना फिनोक्साइड आयन केस रे नेगेटिव चार्जटा रोची कहा उपरे ना कार्बन उपरे किंतु कार्बोक्सिलेट आयन रे नेगेटिव चार्ज जो कंसंट्रेशनटा रोची कहा उपरे ना ऑक्सीजन उपरे तो पिले सबुठार इंटरेस्टिंग है कौन ना ये केस रे कार्बनटा नेगेटिव चार्ज को कंट्रोल करने या फिर तुम्हें कहीपर कौन ताकू धरी रखापी सेते एबुल नुह बिकज जेहेतु कार्बन रो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेते अधिक नुह से इलेक्ट्रोन को संभाली पारिबनी बुझे ना नहीं बट ऑक्सीजन आम जानते कौन ना इलेक्ट्रोनेगेटिविटी आज कंपेयर टू कार्बन बहुत अधिक से जब तापर नेगेटिव चार्ज कंसंट्रेशन बढ़ुची देन से इलेक्ट्रोन को इजिली कौन कर संभाली नहीं पार तो जदि एटी इलेक्ट्रोन को ऑक्सीजन संभालुची देन H+ आयन को वापस टाणीबार प्रोबेबिलिटी मिनिमम बट जेहेतु ये जगार कार्बन इलेक्ट्रोन को सब नेगेटिव चार्ज को कंट्रोल कर कार्बन उपर इलेक्ट्रोन नेगेटिव चार्ज रोचे पॉसिबिलिटी अच्छी कौन ना जो H+ आयनटा ये जाइला से H+ आयनटा ये आसी जापे बिकज कार्बन नेगेटिव होगी बेस समय रही पारनी से पुणी डाक H+ को आ मो सहित बॉन्ड फॉर्मेशन करूँ एंड बॉन्ड फॉर्मेशन करके आम पॉजिटिव हो जा नेगेटिव चार्ज को बेस समय कंट्रोल करूँ ना बुझे ना नहीं एंड दिस इज द बेसिक डिफरेंस पिले why carboxylate ion is more stable as compared to phenoxide ion and alkoxide ion पिले phenoxide ion रे बेंजीन रिंग अच्छी बेंजीन रिंग थाई कि भी जेहेतु कार्बन उपर नेगेटिव चार्ज कंसंट्रेशनटा ये बढ़ी जाइए कार्बन इलेक्ट्रॉन को बा नेगेटिव चार्ज को धरिक रखापी अनेबल है सो दैट कौन है ना कार्बोक्सिलेट आयन रे ऑक्सीजन जेहेतु नेगेटिव चार्ज को कैरी कर कार्बोक्सिलिक एसिड रो एसिडिक नेचरटा आज कंपेयर टू कार्बोक्सी रहा कौन अल्कोक्साइड आयन एंड फिनोक्साइड आयन इज मोर बुझे ना नहीं। अच्छा तो बर्तमान बेसिक डिफरेंस हमें जानले एसिडिक नेचर जदि आम बर्तमान कंपैरिजन करवा तो आम कंक्लूजन आम यह पाया कौन ना RCOH यू मीन कार्बोक्सिलिक एसिड इज ग्रेटर देन फिनोल इज ग्रेटर देन अल्कोहल दिस इज योर डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ एसिडिक नेचर बुझे ना जापार समस्ते। अच्छा तो बर्तमान आउ थे रिविजन गोटे कमन गोटे फास्ट रिविजन गोटे करनवा देख पे कौन कौन से फास्ट रू एसिडिक नेचर विषय में जानार अच्छी नेचर एसिड फास्ट कथा एसिड किए ना जी आक्वा सल्यूशन इजिली H+ आयन दे पार्थो तो आम एसिड कहवा तो आम देखले कौन अल्कोहलटा वाटर सहित मिसला वाटर सहित मिसिकी H+ आयन देला बट जेहेतु अल्काइल ग्रुपटा ये अच्छी अल्काइल ग्रुपटा इजिली +I इफेक्ट शो करी ऑक्सीजन उपर नेगेटिव चार्ज कंसंट्रेशन बढ़ाऊँगी से हाइड्रोजन आयन हाइड्रोजन H+ आयन जो ये अच्छी ऑक्सीजनटा ताको बैक कर प्रोबेबिलिटी रोचे से जो अल्कोक्साइड आयनटा मोर स्टेबल हो पारला ना बुझेगा ना नहीं
सेकेंड केस रे फिनॉक्साइड आयन आम देखले कौन ना ऑल द नेगेटिव चार्ज कंसंट्रेशन विल रिमेन ऑन कार्बन एटम दैट्स व्हाई कार्बन कौन करिवो ना H3O प्लस हाइड्रोनियम आयन रु हाइड्रोजन टाकू वापस टाणिबा को ट्राई करिवो बुझी होछ ना नहीं बिकॉज तार पोटेंशियल एते नहीं से नेगेटिव चार्ज कंसंट्रेशन को बेस समय धरिकी रखी पारिबो बुझी होछ ना नहीं। अच्छा फाइनली आम जब लास्ट स्टेप को देखा कार्बोक्सिलिक एसिड केस रे से वाटर सहित मिसिला वाटर सहित मिसिकी हाइड्रोजन एटमटा ब्रेक है हाइड्रोनियम आयन फॉर्मेशन है कार्बोक्सिलेट आयन रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर आम देखले कौन ना द नेगेटिव चार्ज कंसंट्रेशन इज ऑलवेज रिमेन ऑन oxygen atom and oxygen is so much capable of carrying a negative charge so that as compared to phenoxide ion and alkoxide ion carboxylate ion is more stable as compared to this. So if we compare the acidic nature of all the three ions or anions then carboxylate ion is more acidic as compared to phenol and phenol is more acidic as compared to alcohol. Understand or not? अच्छा तो पिले नोट्स रे जो नोट्स तुम देख पिले मु क्लीवेज ऑफ OH बॉन्ड रे एसिडिक कैरेक्टर विषय कही एसिडिक कैरेक्टर नोट्स कम अच्छी बुझेबार तरीका डिफरेंट है नोट वाइज जीव वीडियो को फॉलो करिवो वीडियोटा पूरा फंडामेंटल वाइज जाइए बट नोटटा तुम थियोरेटिकल वे अच्छी बुझे ना नहीं। देन सेकेंड तुम रोचे कौन एक्सप्लेनेशन ऑफ एसिडिक नेचर रे आम रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर सब देखले रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर देखिकी आम फाइनालाइज कले कौन ना जे कार्बोक्सिलिक एसिड इज मोर एसिडिक से तुमको देखी कौन ना कार्बोक्सिलेट आयन केमती कौन रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर करी प्रोटॉन फॉर्मेशन करुच्ची प्रोटॉन फॉर्मेशन करके कार्बोक्सिलेट आयन जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर डिटेल स्ट्रक्चर मुझे देती बुझे ना नहीं। अच्छा तो नेक्स्ट क्लास रे पिले स्टार्ट करवा आम कौन तुम इफेक्ट ऑफ सब्स्टिट्यूएंट ऑन एसिडिटी बुझे ना नहीं। अच्छा पिले एथिरो ऑलरेडी तुम जानी कौन ना कि जदि आम कंसीडर करवा इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग सब्स्टिट्यूएंट्स मान इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग डिस्कसन करदे पिले देख छोट जिनसटा इफेक्ट of substituents on acidity तो पिले से कौन कौन ना इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग सब्स्टिट्यूएंट किए ना इलेक्ट्रॉन को जो विड्रॉ कर पार्थो नहीं पार्थो है काढ़ी पार्थो इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप किए ना इलेक्ट्रॉन को जो दौथो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग एंड रिलीजिंग विड्रॉइंग माने काढ़ी आणव रिलीजिंग माने निजे देदब बुझे ना नहीं। तो बर्तमान आम जानते कौन जो मानकर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सब अधिक लाइक देख क्लोरीन ब्रोमीन आयोडीन फ्लोरीन NO2 ग्रुप सियानाइड ग्रुप एम जो मैंने सब रही एम सब कौ ग्रुप आसुले ना इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप रे आसुचंदी जेहेतु इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप रे आसुचंदी एमाने इजीली इलेक्ट्रॉन को विड्रॉ करि परिबे। तो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुपटा प्रेजेंट थिले आमे एथु जानले कोन ना इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप इज रेस्पोंसिबल फॉर मोर एसिडिक नेचर मोर एसिडिक कैरेक्टर और नेचर मोर एसिडिक कैरेक्टर। बट आमे जदि नबा कोन अल्काइल ग्रुप नेले या फिर तमर OH ग्रुप नेले NH2 ग्रुप नेले एमाने जो सब रहिले कौन ना एमाने होचन तमर कौन ना इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप माने कौन माने इलेक्ट्रॉन रिलीज करेंगे जदि इलेक्ट्रॉन रिलीज करेंगे सिमिलर केस सब देख ये इलेक्ट्रॉन रिलीज कला बोली कौन है ना ऑक्सीजन उपर नेगेटिव चार्ज कंसंट्रेशन बढ़िला जेहेतु बढ़िला से H+ आयन को निज आड़ को टाणिला से अल्कोक्साइड आयनटा गोटे अनस्टेबल एसिड रूप में आम ताको गणिल बुझे ना नहीं। तो इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप इज रेस्पोंसिबल फॉर लेस एसिडिटी लिख दियो लेस एसिडिटी बुझे ना नहीं। अच्छा तो पिले गोटे एग्जांपल मुझे तुमको देती मन पकाओ नोट्स रे अच्छे एग्जांपलटा कि तुमर CH3 CH2 COOH and CH3 COH third one is CH2 Cl COH then HCOH ये चार्टा भितरू पिले से क्वेश्चन पचार कौन अरेंज द फॉलोइंग एसिडिटी इन इंक्रीजिंग ऑर्डर
इंक्रीजिंग ऑर्डर रो एसिडिटी आम देखा। तो बर्तमान पिले जदि आम को एनालिसिस करबा क्वेश्चन को देन फास्ट आम देखा कौन यहाँ को जब आम देखा ताले जगार अल्काइल ग्रुप अच्छे देख CH3CH2 माने आपको मुझे कंबाइनली लिखिपारि कौन C2H5 माने कौन ना इथाइल ग्रुप माने मिथाइल ग्रुप ठारू डेफिनेटली ये अधिक कौन इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप आम जानते अल्काइल ग्रुपटा हूँ इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप थी माने कौन सेटा लेस एसिडिक हम। तो सबुठार जब आम देखा अधिक लेस एसिडिक यहाँ हम बिकज सबुठू बड़ अल्काइल ग्रुपटा ये जगह प्रेजेंट अच्छी। तो यहाँ सबुठू लेस एसिडिक हम। तो यहाँ को आम फास्ट लिखिदे C2H5 COH इज द लोएस्ट एसिडिक। देन जब आम सेकेंड को जीवा CH3COH। तो बर्तमान पिले ये गोटे अल्काइल ग्रुप अच्छी। तो बर्तमान एठी गोटे अल्काइल ग्रुप अच्छी पिले एठी देख CH2Cl अच्छी अच्छी। तो बर्तमान CH2Cl जदि अच्छी तो बर्तमान ये जगार जेहेतु गोटे क्लोरीन आटमटे अच्छी ये डेफिनेटली या ठारू अधिक एसिडिक हम बुझे ना नहीं। तो बर्तमान आपको आम एनालिसिस करवा बंद करवा। तो बर्तमान आम ये देखले कौन ना आज कंपेयर टू द सेकेंड वन एटा को आम फास्ट नवा एटा को सेकेंड एटा को थर्ड नवा एटा को फोर्थ नवा। तो बर्तमान एटा को आम देखले कौन सेकेंड रे CH3COH गोटे अल्काइल ग्रुप रहा ये CH2Cl रहा। पिले मु आगे आंसरटा लिखी दूसरी आंसरटा लिखी सारी तुमको बुझे दूसरी ठीक अच्छे। तो फास्ट सबुठू लोएस्ट एसिडिक हम C2H5 COH ओके। देन तापर आसो नेक्स्ट तुम किए ना CH3 COH। देन आसो किए तुम ना HCOH फॉर्मिक एसिड। देन सबुठू हाएस्ट एसिडिक आसो किए CH2Cl COH। तो पिले जेहेतु अल्काइल ग्रुप कंसंट्रेशन ये मोर अच्छी ये सबुठू लोएस्ट एसिडिक आसो। देन यार आज कंपेयर टू एटा ये लोअर माने लोअर अल्काइल ग्रुप कंटेन कर सेकेंड रे आसो। एंड हाइड्रोजन जेहेतु ये अच्छी अल्काइल ग्रुप ना ये आर ग्रुप प्रेजेंट ना ये थर्ड रे आसो एसिडिक नेचर आर। एंड जेहेतु ये क्लोरीन ग्रुपटा प्रेजेंट अच्छी एंड क्लोरीन ग्रुप इज इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप। सो दिस वन विल बी योर मोस्ट एसिडिक इन नेचर बुझे ना नहीं। अच्छा तो पिले या परे नेक्स्ट तुम थी कौन ना इफेक्ट ऑफ सब्स्टिट्यूएंट ऑन एसिडिक स्ट्रेंथ सिमिलर जिनस पिले तादरे भी किसी ना तुम बिकज से कौन कौन आरोमेटिक एसिड रे प्रेजेंस ऑफ इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप जदि से सेम जिनस अल्काइल ग्रुप रहा OH ग्रुप रहा NH2 रहा डिक्रीज करदेव एसिड स्ट्रेंथ को बुझेगा ना नहीं डिस्टेबलाइजिंग कर बेंजोइट आयन को बुझेगा। देन से कौन कौन ना व्हेराज इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुपटा जो क्लोरीन आमर CN रहा कि तुम रहा कौन NH2 हरिका रहा देन इनक्रीज कर कौन एसिडिक स्ट्रेंथ को इनक्रीज कर स्टेबलाइज कर दे क्या बेंजोइट आयन को स्टेबलाइज कर देकी क्वेश्चन भी गोटे देती पिले मन थी तादे एत सब जिनस कलापर ताको बुझेबार किसी ना पिले। तो नॉर्मल जिनस से जस्ट खाली से जो एग्जाम्पलटा को मुझे तुम जापर मार्क कर एग्जाम्पल कौन अच्छी हेडिंग दे दूसरी पिले जापरनी इफेक्ट ऑफ सब्स्टिट्यूएंट ऑन एसिड स्ट्रेंथ ऑफ एरोमेटिक एसिड। सिंपल फंडा मन रखिबो कौन पिले ना जदि इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप प्रेजेंट रहिला लाइक अल्काइल ग्रुप OH ग्रुप किंबा NH2 ग्रुप ये कौन करिवो पिले ना एसिड स्ट्रेंथ को डिक्रीज करिवो कौन करिवो डिक्रीज करिवो। एंड ऑन द अदर हैंड जदि इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप रहिला लाइक तुम किए ना क्लोरीन फ्लोरीन किंबा NH2 NO2 किंबा तुम CN जी भी रहा ये कौन करिवो ना एसिड स्ट्रेंथ को इनक्रीज कर बुझेगा नहीं। अच्छा आ गोटे जिन मन रखियो कौन ना ये एसिड स्ट्रेंथ को डिक्रीज कर कौन पाई ना डिस्टेबलाइज हो बेंजोइट आयनटा बुझे ना नहीं। एंड ये इनक्रीज हम के कौन पाई ना ये जगह यहाँ जो आटाच थी बेंजीन रिंग रे बेंजोइट आयनटा कौन हो स्टेबलाइज हो। एग्जांपल जो देती मन पका पिले गोटे थी नॉर्मल बेंजीन रिंग रे कार्बोक्सिलिक एसिड
देन आउ गोटे थिला कोन COH टा लागिथिला बेंजीन रिंग सहित अलोंग विथ अल्काइल ग्रुप थर्ड थिला कोन पिले COH ग्रुप रे अटैच थिला तमर किए ना NO2 ग्रुप एंड लास्टली तमर क्लोरीन अटैच थिला तो पिले सिंपल जिनस एटा नंबरिंग कर दोची 1 2 3 एंड 4 अच्छा तो ये आम जानले कौन पिले ना से आमको कही कौन ना अरेंज देम इन डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ एसिड स्ट्रेन डिक्रीजिंग ऑर्डर रे आम ताको अरेंज करवा सबुठु मोस्ट स्टेबल किए हम बर्तमान आम ये देखुं NO2 अच्छी ये CL अच्छी ये दी जन होती कौन इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप बट इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप भितर भी से कंपटीशन अच्छी तो मोर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप की NO2 एज कंपेयर टू CL से 3 नंबरटा आगे आसो 3 नंबर पर आसला किए ना क्लोरीन आसला क्लोरीनटा अच्छी 4 नंबर रे देन एटा सबुठु लास्ट रे आसो पिले कहीं ना जेहेतु गोटे बड़ अल्काइल ग्रुपटा ये अच्छी अल्काइल ग्रुपटा कौन कर पिले इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप जेहेतु इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप ये एसिड स्ट्रेंथ को डिक्रीज कर तो 3 नंबर आसो किए ना 1 देन फाइनली आसो लास्ट रे किए ना 2 बुझेला तो एक्सप्लेनेशन में भी पिले लिखी देती माने डायरेक्टली कि एसिडटा वीकेनिंग द इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप एट द एसिड स्ट्रेंथनिंग इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप इज मोर प्रोनाउंस्ड एट para position than that of meta position बुझे ना नहीं अच्छा सो दिस इज ऑल अबाउट योर reaction due to cleavage of acidic bond in which we saw different acidic character acidic nature substituent how substituents are matters depending upon the acidic strength बुझेला ना aromatic acid रे and in aliphatic acid बुझे ना नहीं तो this class is a bit lengthy class पिले तो step by step वीडियो को पॉज कर देखिबो आई होप कि इजिली तुम बुझी पारिबो जोटी डाउट हो पिले इमिडिएटली कांटेक्ट करियो ओके थैंक यू।